नमस्ते, वाव क्रिएशन चैनल में आप सभी का स्वागत है। गले व छाती के अंदर इतना ज्यादा बलगम है कि आप बिल्कुल सांस लेने में तकलीफ हो रही है, बार बार आपका बलगम निकल नहीं पा रहा या उसकी वजह से आपको समस्या बनी रह रही है। आज के इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि गले और छाती का बलगम आप किस तरह से निकाल सकते हैं। ये बहुत ही आसान सा उपाय है, लेकिन इसे करना बिल्कुल सही तरीके से। अगर जानकारी थोड़ी सी भी यूजफुल लगती है तो सभी के साथ जरूर शेयर करें। नए दर्शक पहली बार चैनल से जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। गले और छाती के अंदर अगर बलगम जमता है तो आपको इस तरह से आवाज सी आने लगती है। जब आप सांस लेते हैं तो भी आपको आवाज आती है। कई बार आपके सीने में दर्द हो सकता है, या किसी भी व्यक्ति के अगर बलगम बहुत ज्यादा है तो बार बार खांसी करेगा, बलगम निकलता रहेगा। तो इस प्रकार की शिकायत अगर आपको रहती है तो आज का वीडियो आपके लिए जरूर यूजफुल रहेगा। इसके बहुत सारे कारण होते हैं। फेफड़ों के अंदर बलगम जम जाता है। जैसे अगर आपको सरद गर्म होती है तो इस प्रकार की समस्या हो सकती है। आपको बार बार सर्दी जुकाम रहता है तो उसकी वजह से इस प्रकार से बलगम जम सकता है। कई बार निमोनिया हुआ रहता है जिसके कारण भी ये समस्या हो सकती है। कई बार किसी के फेफड़े बहुत ज्यादा कमजोर होते हैं तो उसकी वजह से भी ये संक्रमण उनको हो सकता है। कई बार कोरोना हो जाता है जिसके कारण उस समय पर कोई समस्या नहीं होती, लेकिन बाद में निमोनिया या फेफड़ों के अंदर कोई संक्रमण हो जाता है और गले और छाती के अंदर इस प्रकार से बलगम लगता है। फेफड़ों में से भी आवाज आती है और जैसे ही आप सीने के यहाँ पर टच करते हैं तो आपको दर्द महसूस होता है। तो इस प्रकार की समस्या उन लोगों को रह सकती है। अगर किसी व्यक्ति की कफ प्रकृति बढ़ी हुई है या प्रकृति बिगड़ चुकी है तो भी इस प्रकार के लक्षण उनको दिखाई देते हैं। किसी भी प्रकार से अगर आपकी छाती या फेफड़े या गले के अंदर आपको बलगम लग रहा है तो ये छोटा सा उपाय आपके लिए यूजफुल है। किसी भी व्यक्ति को इस प्रकार की समस्या रहती है तो खाली पेट सुबह जब वे व्यक्ति उठता है तो आधा छोटा चम्मच सूखा हल्दी पाउडर आपको लेना है। हल्दी पाउडर आपको यहाँ पर कौन सा लेना है, आपको क्या करना है, हल्दी को कुछ गांठियों को आपको खुद घर पर लेकर आना है। उसका पाउडर आपको खुद मिक्सर के अंदर पीस लेना है, जिसकी वजह से वह घर का बना हुआ हल्दी पाउडर हो जाएगा। कोई भी मिलावट नहीं रहेगी, तो वह देसी हल्दी हो गई। अब आपको क्या करना है, उस हल्दी के पाउडर को साइड में अलग से ही रख लेना है कि आप कभी भी अगर किसी प्रकार की कोई समस्या होती है तो उस हल्दी के पाउडर का यूज आप कर सके। जब किसी व्यक्ति को इस प्रकार की समस्या बहुत होती है तो आधा छोटा चम्मच आपको हल्दी पाउडर लेना है और उसको आपको ऐसे ही मुंह के अंदर डालना है और गर्म पानी को पीना है। गर्म पानी इतना होना चाहिए कि गुनगुना, जैसे कि आप कोई दवाई लेते हैं और पानी पीते हैं उसी तरह से आपको हल्दी की फाकी लेनी है और उसके ऊपर आपको पानी पीना है। इस उपाय को सबसे पहले तो सुबह उठते ही करना है और एक बार आपको सोते समय करना है। 2 बार अगर दिन के अंदर आपको इस उपाय को कर लिया तो आपके छाती में कितना ही बलगम जमा है वो साफ हो जाएगा। चाहे कफ कितना ही बन रहा है वो बिल्कुल साफ हो जाएगा। खांसी के साथ में अगर कफ निकल रहा है तो सही हो जाएगा। बार बार अगर आपको सर्दी जुकाम हो रहा है, गले में सांस लेने में आपको तकलीफ हो रही है तो सही हो जाएगा। और कई व्यक्ति ऐसे होते हैं जिनके फेफड़े से सांस लेते टाइम नाक में से आवाज आती है, तो वह समस्या भी बिल्कुल सही हो जाएगी। यह समस्या अगर बच्चों को है तो बच्चों को आप चुटकी भर हल्दी दे सकते हैं। अगर बड़ों को इस प्रकार की समस्या है तो आप आधा छोटा चम्मच ले सकते हैं। इस उपाय को सिर्फ 3 दिन करना है जिससे कि आपको आराम मिल जाएगा। अब आपको यहाँ पर कौन सी बात है जो सबसे ज्यादा ध्यान रखनी है, उस हल्दी पाउडर के अंदर आपको ना तो नमक मिक्स करना है ना ही पानी मिक्स करना है। जो हल्दी पाउडर आपने तैयार किया है वह ऐसे ही आपको लेना है। बहुत सारे लोग उसमें नमक ऐड कर देते हैं, बहुत सारे लोग उसमें पानी ऐड कर देते हैं या बहुत सारे लोग उसमें घी ऐड कर देते हैं। तो इस प्रकार से कोई भी गलती आपको नहीं करनी है। अगर आप हल्दी का इस्तेमाल पूरे दिन बार बार करते रहते हैं तो आपको और समस्या भी बन सकती है। अगर आप हल्दी पाउडर का इस्तेमाल करते हैं तो सिर्फ दिन में 2 बार करिए, सुबह उठते ही और रात को सोते समय। श्वसन तंत्र संबंधी कोई समस्या नहीं होगी, आपको फेफड़ों संबंधी कोई समस्या नहीं होगी। छाती में और फेफड़ों में, सीने में कितना ही बलगम भर चुका है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। सारे लोग उसमें नमक ऐड करते हैं, नमक आपको कभी भी ऐड नहीं करना है। क्यों? क्योंकि नमक के अंदर होता है सोडियम जो हमारी बॉडी को और भी ज्यादा नुकसान पहुंचाता है। अगर आप नमक का इस्तेमाल खाली पेट करते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर हाई हो सकता है, आपके शरीर के अंदर किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो सकती है। नमक का ज्यादा सेवन करने से आपको चक्कर आ सकता है या कोई और समस्या भी हो सकती है। तो हमेशा इस बात का ध्यान रखिए कि हल्दी पाउडर को आपको ऐसे ही सिंपल ही लेना है, उसमें आपको कुछ भी ऐड नहीं करना है। इस छोटी सी चीज को आपको हमेशा ध्यान रखना है। अगर आप हल्दी पाउडर का इस्तेमाल करते हैं तो उसमें आपको कुछ भी चीज ऐड नहीं करनी है। उसे लगातार सिर्फ 3 दिन ही लेना है, उससे ज्यादा भी आपको नहीं लेना है।
अगर आप हल्दी पाउडर लेते हैं तो दिन के अंदर जैसे कि बार बार हल्दी का इस्तेमाल भी आपको नहीं करना है। तो जिस किसी व्यक्ति की छाती में या फिर गले के अंदर बहुत ज्यादा बलगम जम चुका है, आपको आधा छोटा चम्मच हल्दी की फाकी लेनी है। अब आपको कुछ परहेज भी करने हैं, जैसे अगर आपको सर्दी जुकाम की वजह से ये समस्या रह रही है तो आपको ठंडे चीजों से बिल्कुल परहेज करना है। के साथ में आपको योग प्राणायाम भी अवश्य करना चाहिए, जैसे अनुलोम विलोम प्राणायाम हो गया जो श्वसन तंत्र के लिए काफी ज्यादा यूजफुल होता है। तो इस तरह से कुछ परहेज करिए, कुछ चीजों को अपनाइए और हल्दी का सही ढंग से इस्तेमाल करने से में और गले में कितना ही बलगम बढ़ चुका है, बार बार अगर आपके कफ निकलता है तो वह समस्या बिल्कुल सही हो जाएगी। इस उपाय को करने से आपको कुछ फायदा मिलता है तो वीडियो को जरूर शेयर करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट जानकारी के साथ में। थैंक यू सो मच।